हेलो एवरीवन, आप सब कैसे हो? उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे। हम भी अच्छे हैं। स्वागत है आप सभी का मेरी मिनी व्लॉग में। और ये वीडियो है मेरी सारी करवा चौथ की। तो करवा चौथ के दिन हमने वीडियो बनाई थी ना, वो सारी वीडियो है। तो पता है चाँद निकलने वाला था, हम तैयार हो गए थे। और आपको तो पता ही है, दिन भर तो पता नहीं चलता, लेकिन जब चाँद निकलने वाला होता है ना तो बिल्कुल भी इंतज़ार नहीं होता। सोचते हैं यार कब निकले कब, हम तो सोचते 2-4 वीडियो बना लेते हैं तो थोड़ा टाइम पास हो जाएगा, थोड़ा मस्ती हो जाएगी। और सच बताओ ना, मुझे भूख प्यास तो कुछ भी नहीं लगती, लेकिन थकान इतनी ज़्यादा लग जाती है, दिल करता है बस कुछ न कर सोने को मिल जाए।